तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। मैं सुमित शर्मा टेक्नोशर्म चैनल में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हो मेरे पास है ये पैकेट और इसके अंदर है ब्लूटूथ स्पीकर जो कि है फोर्ट्रॉन P10। आज के वीडियो में हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, रिव्यू करेंगे और देखेंगे कैसा है ये ब्लूटूथ स्पीकर और क्या है इसके फीचर, क्या है इसकी कमियां, क्या है इसकी खूबियां, इन सब के बारे में आज के वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहले कर लेते हैं इसे ओपन और देखते हैं कैसा है ये ब्लूटूथ स्पीकर। ये है फोर्ट्रॉन IPX5 10 वॉट पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर और इसकी कीमत है केवल 1090 रुपये। ये आपको Amazon.in पर मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाकर आप इसे परचेज कर सकते हैं और इस पर हमें वारंटी मिलती है पूरे 6 महीने की। बॉक्स पर हमें इस साइड प्रोटेक्शन सील भी देखने को मिल जाती है और बॉक्स के ऊपर आप प्रोडक्ट की इमेज देख सकते हो। और बॉक्स के अगर हम नीचे साइड में देखेंगे इस साइड तो आप देख पाओगे फोर्ट्रॉन P10 बॉश ब्लूटूथ स्पीकर। P10 बॉश इसका मॉडल नंबर है। और बॉक्स के इस साइड बात करें तो यहाँ हमें सबसे पहले देखने को मिलता है IPX5 वाटरप्रूफ सुपर बेस, साथ ही साथ हैंड्स फ्री फ़ोन कॉलिंग, ऑक्सिलरी कनेक्टिविटी और साथ ही साथ वायरलेस ट्रांसमिशन और हमें ब्लूटूथ मिलता है इसमें 4.2 वर्जन। साथ ही साथ इसमें डुअल स्पीकर्स दिए गए हैं, 5-5 वाट के 2 स्पीकर इसके अंदर हमें मिल जाते हैं। साथ ही साथ SD कार्ड सपोर्ट भी हमें मिलता है। ये 32 GB माइक्रो SD कार्ड को सपोर्ट करता है। मैक्सिमम 32 GB का SD कार्ड आप इसमें लगा सकते हैं। इसका वेट है केवल 268 ग्राम। और बैटरी की बात करें तो इसके अंदर बैटरी मिलती है हमें 2000 mAh की 3.7 वोल्ट की लिथियम पॉलीमर बैटरी यहाँ पर मिल जाती है, जो कि हमें देती है 3 से 4 घंटे का म्यूज़िक प्ले टाइम और 7 से 8 घंटे का टॉक टाइम। फ़ोन कॉल्स के लिए टॉक टाइम हमें मिल जाता है और बैटरी चार्ज होने में 2 से 3 घंटे लेती है। फुल चार्ज होने पर 6 से 8 घंटे भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आप 60% वॉल्यूम पर इसे प्ले करते हैं तो आप 7 से 8 घंटे तक इस पर म्यूज़िक प्ले कर सकते हैं। तो बॉक्स के अंदर हमें देखने को मिल जाता है एक छोटा सा बॉक्स और इसके अंदर हमें मिलती है इसके साथ एक चार्जिंग केबल देखने को मिल जाती है। एक साइड नॉर्मल USB और दूसरी साइड हमें मिलता है माइक्रो USB कनेक्टर। और बॉक्स के अंदर यहाँ पर हमें मिलता है एक यूज़र मैनुअल और इसके अंदर सारी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी कि इसके क्या क्या फंक्शंस हैं और आप कैसे इसको यूज़ कर सकते हो, साथ ही साथ क्या क्या हमें प्रिकॉशंस रखनी है। तो यूज़र मैनुअल को हम रख देते हैं साइड में और इसके बाद बॉक्स में देखेंगे तो हमें एक केबल और देखने को मिलती है। ये है 3.5 mm का कनेक्टर केबल है जो कि ऑक्सिलरी केबल है। तो ये है हमारा मेन स्पीकर। इसको हम बाहर निकाल लेते हैं और देखते हैं कैसा है। तो आप देख सकते हो सबसे ऊपर फोर्ट्रॉन का हमें लोगो देखने को मिल जाता है और ऊपर जो हमें जाली दी गई है वो देखने में आपको मेटल टाइप की लगेगी, बट ये पूरी तरह से प्लास्टिक की बॉडी दी हुई है। और यहाँ पर हमें मिलती है रबर पैडिंग, सिलिकॉन रबर पैडिंग है, जिससे कि इसकी जो ग्रिप है काफ़ी अच्छी ग्रिप हमें मिल जाती है। ये फिसलता नहीं है, यानी रबर की सिलिकॉन टाइप की एक पैडिंग यहाँ पर हमें दी गई है। जबकि इसका जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसमें लिखा गया है कि इसकी बॉडी एल्यूमिनियम की है, लेकिन मुझे नहीं लगता, ये पूरी तरह से प्लास्टिक की बॉडी है। अब बात करते हैं, इसमें 2 स्पीकर हमें मिल जाते हैं, एक स्पीकर फ्रंट में और एक बैक में, जो कि है 5-5 वाट के स्पीकर। साथ ही साथ सबवूफर भी हमें इसमें देखने को मिल जाता है और इसके साथ हमें ये एक स्टेप इसके साथ लगी हुई है जिससे आप इसे ईजिली हैंग कर सकते हो। और यहाँ पर हमें एक स्लॉट देखने को मिलती है। इसको हम कवर को हटाएंगे तो इसके अंदर हमें बहुत सारे कनेक्टिंग ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो पहला जो है ये है चार्जिंग पोर्ट। इससे आप किसी भी पावर बैंक या फिर मोबाइल के अडोप्टर या फिर लैपटॉप के USB पोर्ट से आप इसे चार्ज कर सकते हैं। और ये है ऑक्सिलरी केबल के लिए, यहाँ से आप ऑक्सिलरी केबल के थ्रू इसे प्ले कर सकते हो। और यहाँ हमें मिलता है माइक्रो SD कार्ड स्लॉट, जो कि सपोर्ट करता है मैक्सिमम 32 GB कार्ड को।
सबसे ऊपर हमें दिए गए हैं कुछ कंट्रोल्स, बीच में है पावर ऑन ऑफ बटन, ये है प्लस का वॉल्यूम प्लस वॉल्यूम माइनस, इससे ही आप नेक्स्ट ट्रैक पैक प्ले कर सकते हो। ट्रैक को बैक करना हो तो माइनस बटन को प्ले कर सकते हो। और जो बीच वाला बटन है इससे आप मोड भी चेंज कर सकते हो, साथ ही साथ कॉल अटेंड कॉल डिस्कनेक्ट भी आप इससे कर सकते हो। साथ ही साथ एक LED इंडिकेटर भी मिल जाता है। अब हम करते हैं इसे ऑन, तो आप देखोगे ये ऑन हो चुका है और अब ये जो ब्लिंक कर रही है LED, ब्लू कलर की LED ब्लिंक कर रही है, इट मीन्स हमारा जो ब्लूटूथ स्पीकर है ये पेयर्ड होने के लिए तैयार हो गया है। तो अब हम अपना फ़ोन ले लेते हैं और वहाँ पर ब्लूटूथ को ऑन करते हैं। हम जैसे ही ब्लूटूथ से कनेक्टिविटी के लिए इसे सर्च करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर PHT-P10 वॉश स्पीकर, इसे हम सिलेक्ट कर लेते हैं और आप देखोगे हमारा जो ब्लूटूथ स्पीकर है हमारे फ़ोन से कनेक्ट हो गया। अब म्यूज़िक प्ले करते हैं। तो अब हम इस पर देखते हैं म्यूज़िक प्ले करके कि इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो कैसी है, वो आप एक बार सुन लीजिए। हम यहाँ से एक म्यूज़िक प्ले कर देते हैं। यहाँ से इसके वॉल्यूम को हम थोड़ा सा बढ़ाएंगे। तो इसकी साउंड क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन मुझे लग रही है और बेसिकली अगर हम इसको फुल वॉल्यूम पर भी अगर प्ले कर रहे हैं म्यूज़िक को, तब भी जो इसकी आवाज़ है बिल्कुल क्लियर है और बेस भी बहुत ही ज़बरदस्त है। तो काफ़ी अच्छा स्पीकर मुझे लग रहा है, लेकिन ये पूरी तरह से प्लास्टिक बॉडी से बना हुआ है, मेटल बॉडी नहीं है। इस पर स्क्रैच आने के पूरे चांसेस हैं। साथ ही साथ जैसा कि इसमें बताया गया है कि एल्यूमिनियम या मेटल की बॉडी जैसे बताई गई है वो इसमें नहीं है। तो म्यूज़िक प्ले करने पर कोई दिक्कत नहीं हो रही है, साउंड क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन है। और अब हम इसका देखेंगे, वाटर टेस्ट करेंगे इसका और देखेंगे कैसी है इसकी क्वालिटी, ये वाटर टेस्ट में पास होता है या नहीं होता है। तो सबसे पहले हम प्ले कर लेते हैं, एक कोई म्यूज़िक प्ले करेंगे, इस पर म्यूज़िक प्ले कर लेते हैं और उसके बाद पानी में डालकर इसको देखेंगे कि जैसा बोला जा रहा है IPX5 यानी वाटरप्रूफ जो बोल रहे हैं, ये वाटरप्रूफ है या नहीं है, टेस्ट में पास होता है या फेल। तो ये स्पीकर वाटर टेस्ट में बिल्कुल ही फेल हो चुका है। अगर आप इसे पानी में डाल देंगे तो ये पूरी तरह से बंद हो जाएगा, जैसे कि ये स्पीकर बंद हो चुका है। यानी ये वाटर रेजिस्टेंट है, वाटर प्रूफ नहीं है। तो ये भी गलत साबित हो गया है कि ये वाटर प्रूफ है, ये वाटर रेजिस्टेंट है। और इसके अलावा इसके अंदर कोई भी कमी नहीं है, बहुत अच्छा स्पीकर है ये।
तो दोस्तों फोट्रॉन P10 ब्लूटूथ स्पीकर आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।